हाय दोस्तों, कैसे हैं आप। दोस्तों, अमेज़ॉन से मैंने कुछ चीज़ें मंगाई थी। ये एक वायर है और ये एक माइक है, शॉटगन माइक। तो इन दोनों का आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। चलिए दोस्तों, रोड कंपनी की VC1 ये एक स्टीरियो 3.5 mm वाली एक्सटेंशन केबल है। ये जो केबल है ये 3 मीटर लंबी है और 3.5 mm इसमें स्टीरियो जैक लगे हुए हैं। यह जो केबल है रोड कंपनी के जो सभी माइक होते हैं, जैसे रोड वीडियो माइक, रोड स्टीरियो वीडियो माइक, शॉटगन माइक, इन सभी माइक को अगर हम बूम आर्म पे लगाना चाहते हैं या बूम स्टैंड पे लगाना चाहते हैं तब इस केबल का हमें इस्तेमाल करना पड़ता है। दोस्तों, ये जो केबल है VC1 ये डबल शील्डेड होने की वजह से कोई हमिंग साउंड रिकॉर्ड नहीं होता है और इसकी जो आवाज़ है वो क्रिस्टल क्लियर रिकॉर्ड होती है। और दोस्तों, इसीलिए ये जो केबल है इसकी कीमत बहुत ही ये महंगी है। करीबन अमेज़ॉन से मैंने 1500 रुपये में इस केबल को ख़रीदा है और बहुत ही सॉफ्ट और हाई क्वालिटी की ये केबल है। हम इस केबल के साथ अपना माइक अटैच करके इसकी भी हम टेस्टिंग करने वाले हैं। दोस्तों, यह एक शॉटगन माइक मैंने अपने कैमरा के लिए ख़रीदा है। दोस्तों, मिरफक N2 यह माइक मैंने अपने कैमरे के लिए ख़रीदा है। यह माइक मोबाइल कैमरा या PC के साथ कनेक्ट हो जाता है। दोस्तों, इस माइक में किसी तरह की कोई बैटरी की ज़रूरत नहीं होती है। यह एक शॉटगन माइक है जिसे हम, जैसे मैंने कहा कि कैमरा के ऊपर हम माउंट कर सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये एक फोम, एक ब्लैक रंग की एक विंडस्क्रीन हमें मिलती है। उसके अलावा दोस्तों, ये एक वाइट रंग की जो एक डेड कैट जो कि हमें विंड नॉइज़ को एक तरह से कट करने का काम, यानी जो विंड नॉइज़ जो आती है अगर हम बाहर रिकॉर्डिंग करते हैं तो जो विंड होती है उसका नॉइज़ ये कम कर देती है। तो इसमें फ़र लगे हुए हैं, तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से डेड कैट हमें इस माइक के साथ हमें मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा हमें ये TRRS ये जो केबल है ये ख़ास तौर से माइक को अपने मोबाइल के साथ अटैच करने के लिए ये केबल हमें मिलती है। उसके अलावा एक और केबल हमें TRS ये मिलती है जिसे हम माइक के साथ अपने कैमरा को हम लगा सकते हैं। तो इस तरह की 2 केबल हमें इस बॉक्स में मिलती है। इसके अलावा दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यह एक तरह का आप देख सकते हैं ये शॉक माउंट है जो कि इसमें रबर बैंड लगे हुए हैं और ये अलग तरह का ये शॉक माउंट है। दोस्तों, अगर इसमें जो दिए हुए रबर टूट जाते हैं या खो जाते हैं तो अलग से हमें कुछ रबर इस पैकेट में मिल जाते हैं। करीबन 4 रबर बैंड इसके साथ हमें मिलते हैं। तो ये एक अच्छी बात है कि अगर हमारे पास रबर बैंड टूट जाते हैं तो हमारे पास होते हैं दोस्तों। और ये रहा हमारा मिरफक N2, ये एक बहुत ही बेहतरीन माइक हमें मिलता है। दोस्तों, ये जो है ये मेटल से बना हुआ एक अच्छा माइक है। और ये जो माइक है दोस्तों, जैसे मैंने कहा कि इसे कोई बैटरी की ज़रूरत नहीं है। इसकी जो साउंड क्वालिटी है इसे स्टीरियो साउंड क्वालिटी इसे हमें मिलती है और ऑटोमेटिक नॉइस रिडक्शन इसमें लगा हुआ है और कार्डोइड डायरेक्शन माइक है ये। और दोस्तों, इसकी जो आवाज़ है उसकी हम अभी टेस्ट करने वाले हैं। तो इस बॉक्स में हमें ये सभी चीज़ें मिलती हैं, तो हम अभी इस माइक के साथ इसकी साउंड टेस्ट करने वाले हैं। तो चलें दोस्तों, अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये जो एक शॉटगन माइक है जिसे मिरफक ये नाम है, उसको मैंने अपने स्टैंड से लगाया हुआ है और इसे मैंने अपना जो कैमरा है अल्फ़ा का A6400 उसके साथ जो रोड कंपनी की जो मैंने एक एक्सटेंशन वायर ली थी उसके साथ मैंने इसे कनेक्ट किया है। उससे पहले जो माइक था उसका वो जो था वो बोया का M1 जो लेवलियर माइक था उसकी आवाज़ आपने सुनी थी। एक बार आप दोबारा सुन सकते हैं, देखिए। तो दोस्तों, अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये जो लेवलियर माइक है बोया का M1 उससे आप सुन रहे हैं। तो आपको पता चलेगा कि
ये जो लेवलियर माइक है बोया M1 इसकी आवाज़ कैसी है। और अभी ये जो माइक है शॉटगन माइक है जिसे मिरफक ये उसका नाम है। तो दोस्तों इसकी जो आवाज़ है आप देख सकते हैं कि किस तरह से इसकी जो साउंड क्वालिटी है। दोस्तों ये स्टैंड के साथ मैंने अपने पास इसलिए रखा है ताकि जो आवाज़ है वो ज़्यादा अच्छी तरह से आ सके। अगर मैं इसे दूर रखता हूँ यानी कैमरा के ऊपर अगर इस माइक को अगर मैं माउंट करता हूँ तो आवाज़ कुछ अलग सुनाई देगी और इसीलिए ज़्यादा और जो इसकी जो आवाज़ है ज़्यादा स्पष्ट और ज़्यादा अच्छी तरह से सुनाई दे, इसलिए मैंने इसको अपने पास में इस स्टैंड के साथ मैंने लगाया हुआ है। अभी हम देखेंगे ये माइक जो अगर मैं दूर पे रखता हूँ अपने कैमरा के साथ तो इसकी आवाज़ किस तरह से आती है। तो दोस्तों अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो मिरफक ये जो शॉटगन माइक है उसे मैंने अपने कैमरा के साथ करीबन कह सकते हैं कि 2 मीटर की दूरी पे मैंने उसे रखा है। और आप आवाज़ देख सकते हैं कि जब हम अपना जो माइक है वो अपने पास से अगर दूर रखते हैं तो किस तरह से उसकी नॉइज़ या जो सराउंडिंग नॉइज़ है वो किस तरह से आती है। तो दोस्तों ये जो मिरफक शॉटगन माइक है इसे मैंने अपने मोबाइल के साथ अभी अटैच किया है और आप देख सकते हैं इसको जो साउंड क्वालिटी है वो किस तरह से आ रही है। इस माइक के साथ जो TRRS जो केबल आती है तो उसके साथ मैंने ये अटैच किया है, तो आपको एक अंदाज़ा आएगा कि किस तरह से इसकी साउंड क्वालिटी है। दोस्तों आप देख सकते हैं अभी मैंने ये जो मिरफक N2 ये जो माइक है शॉटगन माइक इसे मैंने अपने कैमरा के साथ यानी अल्फ़ा 6400 के साथ मैंने इसे अटैच किया है और किस तरह से ये जो नॉइस है इसको रिडक्शन करता है या कैंसिल करता है। आप देख सकते हैं बाहर जो है वो काफ़ी गाड़ियाँ जा रही हैं और उनके हॉर्न भी आपको सुनाई दे रहे होंगे, तो आपको एक अंदाज़ा आ सकता है कि ये जो मिरफक N2 ये जो माइक है अगर हम इसे आउटडोर इस्तेमाल करते हैं तो किस तरह से इसकी साउंड क्वालिटी आती है। दोस्तों अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये जो मेरा सोनी अल्फ़ा का 6400 है इसका इंटरनल जो माइक है उससे आप ये आवाज़ सुन रहे हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो माइक है शॉटगन माइक है मिरफक जिसका नाम है, ये काफ़ी अच्छी इसकी जो साउंड क्वालिटी है मुझे बहुत अच्छी लगी। और नॉइज़ कैंसिलेशन के बारे में कहें तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि पूरा नॉइज़ आजू बाजू का कहीं होगा वो पूरा कट हो जाएगा, तो वो तो थोड़ा बहुत तो माइक में आता ही है, मगर इसमें ख़ास बात यह है कि सामने इस माइक के जो सामने जो व्यक्ति होगा उसकी आवाज़ ज़्यादा अच्छी तरह से आती है और जो बाकी के जो सराउंडिंग जो साउंड है वो थोड़े कम हो जाते हैं, उनकी जो आवाज़ है थोड़ी कम हो जाती है। तो ये इस लेवलियर माइक से और इस जो माइक है ये जो शॉटगन माइक होता है उसमें यही फ़र्क होता है कि जो लेवलियर माइक होता है वो हमारे यहाँ पर कॉलर के यहाँ या आप कह सकते हैं कि शर्ट के ऊपर हम लगा सकते हैं, और ये जो माइक है एक शॉटगन माइक है आप देख सकते हैं और इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो थोड़ी अलग है। और दोस्तों ये जो माइक है ये मैं जैसे मैं इंस्ट्रूमेंट भी बजाता हूँ, तबला बजाता हूँ, हारमोनियम बजाता हूँ, तो उसके साथ भी इसका मैं टेस्टिंग करने वाला हूँ ताकि ये जो माइक है अगर कोई इंस्ट्रूमेंट बजाता है या उसके साथ कोई सोच रहा है कि ये माइक किसी इंस्ट्रूमेंट के साथ कैसे उसका कॉम्बिनेशन होगा या किस तरह से उसमें से आवाज़ रिकॉर्ड होगी, तो वो भी हम देखने वाले हैं।